हेलो दोस्तों, ये आप देख रहे हो, ये है कोलियस का पौधा। एक ही पौधे में से मैंने अलग अलग तरह के टहनियाँ लेके ये लगाया था। अभी देखो कितना सुंदर हो गया है। इस तरह से ना आप अभी बारिश का सीज़न है जब तक, तो आप अभी किसी भी पौधे की ना कटिंग लेके लगा सकते हो। जैसे कि कोलियस के हो गए, जेट प्लांट के हो गए, और करसूला हो गया, रोज़ के अलग अलग वैरायटी, और चमेली, चांदनी, डबल चांदनी, ये सब, और गुड़हल, इनकी सबकी कटिंग लगा सकते हो आप। जो पौधे के शौकीन हैं उन लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया टाइम है। फटाफट करो, जल्दी लगाओ।